ਸਵੇਰ ਦੀ ਆਈ ਆ ਇਹ ਵੀ ਵੀਰ ਸਬਰ ਕਰਦੇ ਹੀ ਆ ਕੱਲ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਠੌਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਅਵਲ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਉਪਾਇਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਭ ਬੰਦੇ ਏਕ ਨੂਰ ਤੇ ਸਭ ਜਾ ਕੇ ਉਪਜਿਆ ਕੌਣ ਭਲੇ ਕੌਣ ਮੰਦੇ ਆਓ ਵੀਰ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਵਾਈਏ ਅਤੇ ਫਤਿਹ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਲੀ ਤਖ਼ਤ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੀਰ ਨੂੰ ਵੀਰ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਵੇਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਲਾਇਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਇਹ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਦੀ ਘੜੀ ਬਣੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਹੀ ਹਿੰਦੂ ਕੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ ਰੋਜੀ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਜਨ ਅੰਦੋਲਨ ਬਣ ਗਿਆ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਫਲਾਨੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਮੈਂ ਫਲਾਨੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਆਹ ਘੜੀ ਆ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇਹ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਪੀਲ ਆ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਮੋਰਚਾ ਸੰਯੁਕਤ ਦਾ ਮੋਰਚਾ ਏ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਮੈਂ ਖਾਸ ਹੋਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਬੱਚੇ ਕੋਈ ਵਡੇਰੇ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਉਹ ਥਾਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਉਹ ਫਿਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਫਿਕਰ ਤਾਂ ਪੁੱਤਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਤਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਓਆਂ ਦਾ ਅਤੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਜੋ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਾ ਅਸੀਂ ਡਟ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡਾ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚਾ ਤਿਆਰ ਬਰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਵਕੀਲ ਭਾਈਚਾਰਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਿਰ ਬਣ ਕੇ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਚਿੰਤਾ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪੈਰਵਾਈ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੋਰ ਆ ਜਿਹਦੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੱਜਣ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਲਏ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਮੈਸੇਜ ਅਤੇ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਫਿਰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੁਲਾਕਾਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਹਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਆ ਇਹ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਜੂਥ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਜੂਥ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣੀ ਬੈਠੇ ਸੀ ਮੀਟਿੰਗ ਆਪਣੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਸਾਡੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸੱਜਣਾਂ ਨੇ ਇਹ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚਿੰਤਤ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁਛ ਪਰਿਵਾਰ ਚਿੰਤਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਔਖਾ ਏ ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਡਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਗੀ ਹੈਗੀ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਦੁਹਰਾਉਂਦੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਯੂਥ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਯੂਥ ਪਿੱਛੇ ਖੜ੍ਹਾ
क्योंकि जूस ने जो दुध धोता पंजाब नूं अज करके दिखाता हरियाणा उत्तों गां लंघिया क्योंकि जिहड़े साडे ये सियासी लोग ये डींगा मार के गल्लां करदे सी कि अज पंजाब नशेड़ी आ कोई लड़की मंगनी होवे जां लड़का मंगना होवे ते सब तो पहला इत्थों तक गल्लां चले गईआं सी कि उहदा टैस्ट करवा लिया जावे कि ये नशेड़ी तां नहीं। मैं धनवादी हाँ नौजवानों का जिन्हां ने अपनी हिक ठोक के यह गल कही कि असी नशेड़ी नहीं असी गुरु गोबिंद सिंह की औलाद हाँ असी जो भी जुल्म होए आ असी अपनी हिक ते धर ले आ ये सियासी लोगों ने जो भी साडे उपर तब्बे लाए ने असी वो दुध धो के दस दिते ने कि असी अपनिया मावां का सीर चुंगिया साडे ते तब्बे लाउण वाले आ तुसी लक्षणा च ऐतवार नूं वेख ही लिया कल किवें एक दूजे के पुत मरवा रहे आ किसी लीडर नूं झरीट भी आई आ। इन्हां गल्लां तों सचेत हो जाइए कि इन्हां नूं जिद्दां तुसी हुण जवाब दिते ने इदां इन्हां नूं जवाब दिओ कि दसो तुहानूं किसे नूं झरीट आई आ जिन्हां दे मर गए ने गोलियां चल चल के ये लक्षणां दे विच मारे गए ने उन्हां दे बाकियां नूं भी असीं गल करनी चाहुंदे आ कि तुसीं थोड़ी बहुती सेहत लै लो कि पुत मरिया जां भरा मरिया साडा ही वो लहू सी साडा सी वो टुकड़ा सी जिहड़ा इन्हां लीडरां ने मरवा दिता वा। मैं ये गल फिर कह देवां कि बाजो इन्हां डैणा तोलों ये डैणा किसे दियां मित नहीं इन्हां नूं अपनियां कुर्सियां नाल लग्या होया। ये वीर नूं एक गल याद रख लो ये इस गल तो खुश ने कि संयुक्त मोर्चा खिलर जावे तो सानू ये कोई पुछण वाला ना रह जावे कि की हो गया। ये उत्तों उत्तों ताडे नाल ने अंदरों ये जिद्दां लीरां कट्ठियां करके खिद्दो बणाया जांदा है खिद्दो बणे ने ये सिर्फ तुहानू ही दसदे ने कि असीं संयुक्त मोर्चे दे नाल ने। कईआं ने वक्खो वक्ख तरीके नाल अपने संयुक्त मोर्चे दे नां ते प्रचार भी शुरू कर दिते ने। एक गल मैं होर वीर नूं दस देवां ये गल नोट कर लिओ खास करके जे कोई ताडे सज्जे खब्बे जिहड़ा कोई शहीद होया परिवार कईआं परिवारां दे फोन आए ने कि साडे कोल इस राशि नहीं पहुँची असीं उहनां नूं दस देना चाहुंदे आ। कुछ मेरे भरा जिन्हां दे कोल कागज़ पेन हैगा वह नोट कर लो मैं उहनां नूं वो शर्तां लिखा देवां कि वह शर्तां जिहड़ियां वह लिख लो जे नहीं लिखिया जांदियां तो वह स्टेज के पिछले बन्ने साडे अपनी कमेटी बैठी आ उहदे कोलों लिखवा लिओ क्योंकि वह शर्तां जिहड़ियां वह लाजमी पूरियां करनियां ने उस तों बाद जिहड़ी आ फिर फैल बन के जमा होएगी तो वह पैसे जिहड़े वह तुहाडे घरां विच पहुँच जाणगे। पहली ये आ कि मौत का सर्टिफिकेट एक नंबर दो नंबर दे उपर पोस्टमार्टम किए हुए जिहड़े आ उहदा सर्टिफिकेट लगेगा। तीसरे नंबर ते मरन वाले व्यक्ति का शहीद व्यक्ति का आधार कार्ड की कापी लगेगी उहदी फोटो लगेगी जां जे पोस्टमार्टम नहीं उहदा होया फिर उहदे अगले डाकूमेंट लगणगे उहदी अखबार की कटिंग लगेगी वारस का आधार कार्ड लगेगा उहदा फोन नंबर लगेगा उहदा बैंक खाता जिहड़ा उह जमा होएगा फिर उहदे विच लिखिया जाएगा जिद्दां कोई मोर्चे तो बाद जांदा रस्ते दे विच जां उह घर जाके शहीद हुंदा उस परिवार का लिखिया जाएगा कि ये पिंड की पंचायत ज कोई सज्जणा वालों जिवें आपां एक इजलास बुलाने उहदे विच लिखिया जाएगा कि किन्ने दिन मोर्चे दे विच रह के आया ते किन्ने दिन घर आ के इहदी जिहड़ी सी मौत होई आ। ये सारियां शर्तां जिहड़ियां ये पूरियां करके उहदी फाइल बना के साडे संयुक्त मोर्चे दे ये पिछले बन्ने स्टेज ते जमा करवाई जावे तां कि उस परिवार नूं कोई गेड़ा ना मारना पए उहदे सारे ही जो भी उहदी स्टे इधरों संयुक्त मोर्चे वल्लों जां सरकार वल्लों उहदी जां मेरे विदेशां विच वसदे वीर जिहड़ी वख वख अपनियां सहायता करदे ने उहनां नूं भी ये जिहड़ा वा कोई दिक्कत ना आवे उह सिद्धी जिहड़ी फाइल आ उह जदों उहदे डाकूमेंट दित्ते जाणगे तां उस दी जिहड़ी वी बणदी वी राशि क्योंकि कदी शहीदां दा कोई मुल नहीं तार सकदा जिन्हां मावां दे चल गए ने जां जिन्हां बच्चियां दे सिरां तों अज छाया उठ गया वह पूरा तो नहीं कर सकते पर उन्हां नूं कुछ ना कुछ जिहड़ा वा
वह योगदान जिहड़ा वह दिता जाएगा। होर वीर नूं मैं एक बेनती करदा नौजवानों नूं कि जिन्ने भी नौजवान पंजाब तो चल के आउंदे ने, हरियाणे तो चल के आउंदे ने, उन्हां नूं इस गल ते मैं ये अपील करदा कि किसी भी व्यक्ति दे उत्ते कोई भी इस मंच वालों धब्बा नहीं लाया जाता। ये जिहड़ियां साडे जिवें महलां दे विच कीड़ी ये नहीं वड़ के वेखदी कि मैं महल नूं सुटना, सिर्फ कीड़ी का अपना काम हुंदा मैं की करना, कीड़ी ने महल दियां दीवारां दे विच किदां वड़ना, ये साडे विच बहुत रकम दे आ के वड़दे ने। पर धन्नवाद वा तुहाडा जिहड़े तुसीं जागदियां जमीरां वाले हो बैठे जे, तुसीं इस गल दे उत्ते दृढ़ जे, ये जिन्ने भी आए ने ये मूँह दियां खा के वापस गए ने। मैं इन्नियां बेनतियां करदा होया फतेह गजाउना, वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतेह। वीर कुलविंदर सिंह ने दस्या थानू भाई जिहड़ियां शर्तां वा जिवें उह कागज़ पत्र भरने आ। हुण मैं बेनती करूँगा जोरा सिंह आल इंडिया किसान फैडरेशन सकत्तर पंजाब, उदू बाद के रविचंद्रन प्रेजीडेंट तेलंगा राज फ्रंट हैदराबाद, वो तैयार हैं। बहुत ही सत्कारयोग मंच ते बैठे आगू साहिबान, मेरे प्यारे भैनों भरावो, नौजवान बच्चे बच्चियां अते छोटे बच्चे, तुसीं इस संघर्ष नूं कामयाब करन लई हर तरह अपना सहयोग दे रहे हो। पंजाब तो हरियाणे तो अते दूजे सूबियां तो ट्रालियां जिहड़ियां लगातार आ रही ने, जे कोई किसी जरूरी काम लई वापस भी चला गया तो दोबारा इत्थे आउण दी फिर कॉल करदा है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नूं कहना चाहुंना कि आ किसान जिहड़े तेरे मूँह दे विच भांत भांत दा भोजन पा रहे ने, ते तू इन्हां दे मूँह दे उत्ते पानी दियां बुछाड़ां मारदा, टीयर गैस दे गोले दागदा, कि ये किसानां दी आमदन दुगुणी करन दा फार्मूला है? ये किसान जिहड़ा ये बहुत सदियां तो पूरे संसार का ढिड भरदा आ रहा है। संसार के अंदर कणक जिहड़ी है वह 6000 सालां तो वाही बीजी वढ़ी जांदी है। दुनिया के अंदर इहदियां 30000 किस्म है, नवीआं खोजां दे अनुसार इन्हां च होर वाधा हो रहा है। मुल्क दे अंदर जदों अनाज की बहुत घाट सीगी ते अनाज अमरीका तो मंगवाया जांदा सी, अमरीका का राष्ट्रपति सर जॉनसन सी ओ भारत नूं बहुत भदियां टिप्पणियां करदा सीगा। उस वेले खेती मंत्री सुब्रमण्यम सीगा, उहदी नींद उड़ी पई सी, भारत कोल इक हफ्ते दा अनाज सी, अमरीका तो 1200 मील दूर 10 लख टन अनाज मंगवाया गया। PL 480 दियां बहुत भदियां शर्तां दे मुताबक यह सिहरा डॉक्टर स्वामीनाथन नूं जांदा है, जिन्हें मधरियां किस्मां दा 1800 टन बीज मैक्सीको तो मंगवाया, अते मुल्क दे अंदर 170 लख टन कणक पैदा कीती। मुल्क नूं उन्हें आत्मनिर्भर नहीं बनाया अनाज के पक्षों, तो उसने मतलब यह भी अनाज की जिहड़ी आयात सी उन्हें निर्यात दे विच बदलिया, तो उस
डॉक्टर स्वामी नाथ दियां सिफारिशां जिहड़ियां उह बार बार कहिंदा है भी मैं बिरध हो गया मेरे हुंदे हुंदे लागू कर दो, ये सरकार लागू करन च राजी नहीं है। ये सरकार दा इको एक मंतव है कि कारपोरेट घराणियां दी सहायता किवें करनी है, किसानां दियां जमीनां खोहणियां किवें ने, आ जिहड़ी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है ये छोटे किसानों की जे जमीन जमा हो गई 86.2% छोटे किसान ने मुल्क दे अंदर, देखो उन्होंने लुटेरियां नूं किड्डियां छोटा ने भी वह कंट्रैक्ट फार्मिंग दे भी जिहड़ी जमीन गई है उस जमीन दे उत्ते जिन्ना मर्जी लोन ले सकते ने। जमीन किसान दे नाम रहनी है, लोन कारपोरेट घराणियां ने लै जाना है, तो जे कोई तिकड़मबाजी होंदी है मान लो किसान जमीन वापस मंगता तो लोन किसान नूं तारना पैना है। मत ऐसा गुलाम बनाया जा रहा किसान नूं कि मुड़ के इन्हां दे चुंगल चों बाहर नहीं निकल सकता। ये नरेंद्र मोदी इत्थों दे कारपोरेट घर घराणियां नाल सलाह करके उन्हां नाल मीटिंगां करके विदेशों नूं नठदा है। जदों इत्थे इहने मतलब टैक्सां दे विच वाधा कीता है तां कारपोरेट घराणियां ने जिहड़े विदेशी ने 4,193 करोड़ रुपया उन्होंने भारतीय बाजारां चों बाहर कढ लिया। आ 6 महीने होए हुण फिर भजिया विदेशी कारपोरेट घराणियां कोले, बहुत मिन्नतां करके आया भी मेरी स्थाई सरकार आ, 303 मैंबर मेरे कोल ने, ते तुसी भी जरूर पैसा जिहड़ा इत्थे भारतीय बाजारां दे विच लाओ। उन्होंने 98,484 करोड़ रुपया इत्थे इनवैसट किया है, जिहड़ा बाहरला पैसा साडे इस मुल्क दे विच लगदा है उहनू सानू की लाभ है उहदा, बाहरला पैसा इत्थे आएगा अपने मोटे मुनाफे कमा के बाहर चले जाएगा, उहने उस पैसे ने साडे मुल्क दे लोकां नूं लुटना है। इस करके ये सरकार जिहड़ी है कारपोरेट घराणियां दे ही पक्ष पो रही है। ये जिहड़े तिन्ने खेती काले कानून ने ना नहीं ले रही, बल्कि उल्टा 11-12 मीटिंगां इन्हां नाल हो गईयां, कोई राह नहीं दे रही। कदे कहिंदे आ 1.5 साल लई अगे पा देंगे, कदे कहिंदे आ तुसीं बैठो असीं इहदे च जरूरी सोधां कर दिंदे आ। ये कानून जिहड़े आ किसानां दे हित विच ने, जे किसानां दे हित विच ने ये कानून जिहड़े आ तां आ लोक जिहड़े इत्थे लखां दी गिणती च बैठे आ ये उहदे गल च हार पाउण नूं बैठे ने। ये कानून जिहड़े आ असीं अपने बलबूते दे नाल अपनी एकता दे नाल असीं इहनां नूं रद्द करावांगे। और मोदी सरकार नूं मूंह दी खाणी पएगी, बिजली सोध बिल ये भी रद्द करावांगे, अते जिहड़ा MSP नूं कानूनी दर्जा जिहड़ा है वह असीं दवा के इत्थों हिलणा है, नहीं असीं जाणा नहीं हैगा। ये जिहड़ियां ये लुटेरियां सरकारां केंद्र दे विच बैठियां ने ये साडे ते टैक्स ठोकदियां ने, खजाना भरदियां ते संसद दे विच बैठ के उस खजाने नूं बड़ी बेकरकी नाल लुटदियां ने। एक संसद मैंबर जिहड़ा 2.91 लाख रुपया महीना लैंदा है, वो राज्यसभा ते संसद सभा दे 795 मैंबर ने 252 करोड़ रुपया सालाना खर्चा है, इन्हां दा 5 साल का खर्चा 148 करोड़ रुपया है। ये सारा भार जिहड़ा है देश दे लोकां दे उत्ते पैंदा है। जदों ये अपनियां पेंशनां बनाउंदे ने, अपनियां तनखाहां वधाउंदे ने, सारे संसद मैंबरां दे हत्थ खड़े हुंदे ने, कोई ये नहीं कहिंदा भी लोकां दे देश दे उत्ते भार पै रिहा, क्यों उहनां दीआं जेबां च पैसा जाणा, सब राजी ने, कोई विरोध नहीं करदा। इस करके सानूं सोचणा पैणा है, अपनी एकता बनाउणी पैणी है, तां इहनां लुटेरियां तों सानूं निजात मिलणी है। आओ इक होईए, दुनिया सारी कौमांतरी पद्धर दे
जेड़े बसे हुए साडे देश देश के लोग उत्थे ने उन्हां दी 1,27,00,000 लोगों दी नज़र इन पंडालों के उत्ते हैं। आओ मिल के लड़िए, ये जंग जीतीए, तो बाहर लोग जेड़े साडे ते भरोसा करी बैठे हैं उन्हां दी आत्मा नूं भी शांति जावे। असीं ये जंग जिहड़ी है शांति नाल जितनी है, मिल के जितनी है, एक नाल जितनी है। इन्हां शब्दां दे नाल ही मैं समाप्ति करदा, क्योंकि सैकटरी साहब कोल आ गए ने, समय की कदर करदे, समय की बहुत घाट है, तो बाकी बुलारियां ने बोलना है। इन्हां शब्दां दे नाल मैं समाप्ति करदा। जय जनता, जय संघर्ष, इनकलाब जिंदाबाद, वाहगुरु जी का खालसा, वाहगुरु जी की फतेह। धन्यवाद साथी जोरा सिंह जी का, जिन्हें अंकड़ों के विस्तार विच जानकारी दी है। किसी किसान वीर की चाबियां आवे भी, मैं तो लगता ट्रैक्टर दियाँ है, दो किसान है, एक होर है कोई, ये आके लै जाए स्टेज तो पिछों। हुण साडे अगले बुलारे ने के रवि चंद्र, प्रेजिडेंट तेलंगाना प्राजा फ्रंट हैदराबाद तो, वो अपने साथियों आ जाण। आओ जी के रवि चंद्रन जी। किसान मजदूर एकता जिंदाबाद, किसान मजदूर एकता जिंदाबाद। एक बार बैनर बैनर लाया बैनर। आओ आ जाए, लोक एकता जिंदाबाद, किसान मजदूर एकता जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, काले कानून रद्द करो, मेहनत कस लोगों का एकता जिंदाबाद। ये साथी हैं जो ये तेलंगाना से आए हैं, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दो स्टेट थोड़ी देर पहले ही अलग हुए हैं। अगर जो बहुत पुराना है, जिन्होंने इतिहास पढ़ा है, उनको तेलंगाना का संघर्ष याद होगा जो 1948 में शुरू हुआ और बड़ी देर चलता रहा। वो बिल्कुल उन लोगों की किसानी का संघर्ष था, हैदराबाद निजाम हैदराबाद की स्टेट के खिलाफ। उसमें बहुत सी कुर्बानियाँ हुई, मगर उसमें से बहुत से किसान आगू भी इमर्ज हुए, जिन्होंने शहीद भी हुए, आगू भी बने। हिंदुस्तान में पी सुंदरिये था, अम्बासा पुनैया था, और भी बहुत सारे साथी, मैं किस किस का नाम लूँ। उस स्टेट से, तेलंगाना से ये साथी आए हैं, ये आपके साथ जो सहानुभूति पैदा करने के लिए, आपको सपोर्ट देने के लिए आए हैं, और ये भी ब्रीफ में विचार रखेंगे। साथी आप साथियों, हम हैदराबाद तेलंगाना से एक किसान आंदोलन को समर्थन करने के लिए इतना दूर से 1500 किलोमीटर से आ गए। सबको हम क्रांतिकारी अभिनंदन कर रहा हूं मैं। साथियों, अभी बोले ये तो लड़ाई, ये तुम्हारा एक पंजाब हरियाणा का लड़ाई नहीं है, ये सब भारत का आंदोलन है। भारत किसान का आंदोलन भी नहीं है, सब सेक्शन का, मजदूर का है, छात्रों का है, महिलाओं का है, दलित का है, सबका आंदोलन है। इसीलिए ये एक स्टेट का, एक पंजाब हरियाणा का नहीं समझना है। इसलिए साथियों, ये तीन कानून है, तीन कानून के खिलाफ हम सब मिलके लड़ रहे। हमारा तेलंगाना में भी जो प्रोग्राम, ये जॉइंट एक्शन कमेटी जो दे रहे हैं, हम 26 जनवरी को हम बहुत बड़ा रैली कर ले और बड़ा बड़ा मीटिंग्स करे, किसान के समर्थन, ये आंदोलन के समर्थन करके हम तुम्हारा साथ है। पूरा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और पूरा इंडिया, साउथ इंडिया पूरा है, ये
हमारा एक ही नारा है, अब ये पूरा तीन कानून को रद्द करना है, एक ही नारा दूसरा बात नहीं है, जब तक आंदोलन चलेगा बोल के हम बोल रहे। और दूसरा बात है, हम तेलंगाना वाले किसान वाले हम भी ये तीन कानून को खिलाफ को ये बहुत बड़ा बड़ा मीटिंग जुलूस कर लिए, और ये 18th को रेल रोक है ना, वो रेल रोक को भी करने का हम तैयार कर रहे हैं। ये आंदोलन को ये इतना साल में कभी ना भी, अभी बोले तेलंगाना में एक निज़ाम बोल के बड़ा एक किंग था, बहुत ज़्यादा उनको पूरा हट दिए। अब हमारे सामने एक ही है, ये मोदी क्यों हट करना है, पहले मोदी क्यों हट करो, ये तीन ये कानून को रद्द करना है, ये हमारा नारा है। इसीलिए हम पूरा ये आंदोलन आगे बढ़ने के हम भी तुम्हारा साथ है बोल के हम बोल रहा हूँ। ये पोराड़दाम व्यवसाय चट्टाल रद्द को व्यतिरेक गंगा మూడు వ్యవసాయ చట్టాలను వెంటనే మూడు వ్యవసాయ చట్టాలను వెంటనే आवाज दो, एक है। आवाज दो, एक है। రైతు వ్యతిరేక చట్టాలను రద్దు చేయాలి, రద్దు చేయాలి, రద్దు చేయాలి, రైతు వ్యతిరేక చట్టాలను రద్దు చేయాలి, రద్దు చేయాలి, కేంద్ర సర్కార్ కి తానాషాయి నహీ చలేగి, నహీ చలేగి, కేంద్ర సర్కార్ కి తానాషాయి నహీ చలేగి, నహీ చలేగి, దేశ్ కు బచావ్ మోడీ కు హటావ్, దేశ్ కు బచావ్ మోడీ కి హటావ్, దేశ్ కు బచావ్ మోడీ కి హటావ్, देश को बचाओ मोदी की हटाओ, काला शासन रद्द करना होगा, रद्द करना होगा, रद्द करना होगा, तीन काला शासन रद्द करना होगा, रद्द करना होगा, रद्द करना होगा, मजदूर किसान एकता जिंदाबाद, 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 मजदूर किसान एकता जिंदाबाद, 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 मजदूर किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद, केंद्र सरकार की तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, केंद्र सरकार की तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, केंद्र सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, केंद्र सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, इंकलाब जिंदाबाद, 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 इंकलाब जिंदाबाद, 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 इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। साथियों बहुत ही प्रॉब्लम नहीं आई अपन लैंग्वेज दी, क्योंकि निशाना इन्हों का भी मजदूर किसानों का, सारी गल समझ गए अपा। सो ये तेलंगाना स्टेट दखण का जोड़ा एरिया वो भी अपने इस अंदोलन के नाल जुड़ गया, दखण साउथ वाला एरिया। सो ये अपने शांतिपूर्वक और जाबते च रहने की मेहरबानी है। सो अपने अगले बुलारे ने शीतल केरला तो फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट पुणे महाराष्ट्र तो, उन्होंने नाल साथी है आदित्य तमिलनाडु फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट पुणे महाराष्ट्र तो, आओ जी साथी जी। सब साथियों को हमारा सलाम, मेरा नाम आदित्य, इनका नाम शीतल, हम दोनों साथ में फिल्म इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, मतलब हम सिनेमा कैसे बनाना है ऐसा वो पढ़ते हैं। पहले मेरे थोड़ा माफ़ कीजिए, मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आपके साथ बोलने के लिए थोड़ा थोड़ा चीज़ है, वो कोशिश करूँगा मैं अच्छे से बोलने के लिए। दो महीने पहले December 19 हमने इधर पहुँचा, हम इधर आके आंदोलन को सपोर्ट करने के लिए समर्थन देने के लिए आया, फिर इधर आके एक डॉक्यूमेंट्री, हम फिल्म स्टूडेंट्स हैं ना, इसलिए इधर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, कैसे इस आंदोलन ऑर्गेनाइज कर सकता था वो समझने के लिए इधर आना था, क्योंकि 2014 से बीजेपी गवर्नमेंट है इधर, पहला टाइम नहीं है ऐसे एक
कानून लेके आया, हर साल रिपीटेडली बैक टू बैक काफ़ी लॉस ऐसे आ रहा है, स्टूडेंट्स दलित्स काफ़ी सारा लोग आंदोलन में जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ यही एक आंदोलन इस तरीके से इतना स्ट्रांगली बिल्ड कर पाया। हमको ये समझना चाहे कोशिश कर रहा था कि ये कैसे हो पाया। हम इधर आने के बाद दिसंबर में आया, बहुत लोगों के साथ बात करने के बात किया हमने, काफ़ी लोग काफ़ी बोला, काफ़ी लोग किसान सभा के बारे में बोल रहा था ये इनका रिलीजन सिख रिलीजन से ये कैसे कर पाया था, या इस बीजेपी गवर्नमेंट क्या क्या कर रहा था इसलिए ये कर पाया था। लेकिन सबके साथ एक चीज़ मेरे को देख पा रहा था कि फार्मर्स लोन फार्मर सुसाइड के बारे में हर जगह में, लेकिन इधर का लोग हमको बोल रहा था कि फार्मर सुसाइड क्यों हो रहे हैं, काफ़ी साल से हो रहे हैं, इधर का लोग कनाडा ऑस्ट्रेलिया यूएसए ऐसे दूसरा कंट्रीज को क्यों जा रहे हैं जब उन लोग इधर ही रह सकते हैं अच्छे से। वो सवाल मेरे को बहुत इम्पोर्टेंट लगा, ऐसे क्यों होना चाहिए। मेरा दूसरा ये सवाल आप सोच लो क्यों मेरे को आया, इतना सारा लोग मेरे को बोल पा रहा था कि एक विलेज है, एक गांव है जिधर हर घर में एक आदमी